8-10 पत्ते अगर हम सूखे ले लेते हैं और हमें खांसी है, छुआत है, दमा है, तो इसके लिए क्या करते हैं, जिस प्रकार से हुक्के के अंदर तम्बाकू रख के पीते हैं, उसी प्रकार इसको तम्बाकू समझ के उसमें रख लिया जाए और उस से हुक्के की तरह इससे पिया जाए तो ये श्वास, दमा वगैरह ऐसी चीज़ों में जो कि श्वास नली से जुड़े होते हैं काफ़ी ठीक करती है। आप इसका प्रयोग करके देखिए। वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि और भी इससे फ़ायदा उठा सकें। धन्यवाद।